अरे अरे पापा जी देखो, मैं तुमको एक गेम बताता हूँ। अगर मैं एक गिलास से पानी पी लेता हूँ तो तुम मेरे को 50 रुपए दोगे। बताओ पापा, रेडी हो? चल कल्लू बेटा शुरू हो जा। अरे हाँ कल्लू बेटा, देख मैं रेडी हूँ। तेरे को एक ट्रिप्स करना पड़ेगा। देख तू मेरे 50 रुपए धरे, तू पानी पी और पानी आराम से पी लेना, ठीक है बेटे? और मैं तुझको 50 रुपए दूंगा। जादू दिखा चल मेरे को। तो पापा जी देखो, आप रेडी हो? हाँ मैं रेडी हूँ। चल बेटा कल्लू बेटा, चल चल 50 रुपए मैं अपने जूते में से निकालता हूँ। कल्लू बेटा अभी ले। तू 85 रुपए में पे है यार कल्लू बेटा, और तेरे 50 रुपए रख दिए। चलो पापा जी देखो, अब मैं पानी पीता हूँ। अब आपको दिखाता हूँ खेल। चलो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करवा दो, नेक्स्ट पार्ट आएगा।